नमस्कार, बेबस विपक्ष देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ शिवानी रतूड़ी। इस वक्त बिहार में विपक्ष कई मुद्दों पर बेबस नजर आ रहा है। चाहे बात हो 10 सर्कुलर रोड वाले राबड़ी आवास को खाली करने की, या तेजस्वी का अभिषेक बैनर्जी के समर्थन में उतरना, या फिर एमएलसी चुनाव को लेकर चल रही सुगबुगाहट, विपक्षी खेमा अभी पूरी तरह से हर तरफ से घिरा हुआ है। तो क्या कुछ चल रहा है उस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर डालते हैं बिहार की टॉप हेडलाइंस पर। बिहार में बंगला विवाद पर सियासी संग्राम, राबड़ी देवी बनाम सरकार 15 दिन का मिला अल्टीमेटम। बंगाल में अभिषेक पर हुए हमले को लेकर बिहार में तेजस्वी ने किया हंगामा, सरकार पर उठाए सवाल। बिहार में एमएलसी चुनाव की नामांकन प्रक्रिया शुरू, एनडीए और महागठबंधन में सियासी गणित थे। खबरों में सबसे पहले बात बिहार की राजनीति में बंगला विवाद इन दिनों चर्चा में। पटना का 10 सर्कुलर रोड स्थित बंगला, जो पिछले कई सालों से लालू राबड़ी परिवार की पॉलिटिकल एक्टिविटी का पावर सेंटर रहा है, अब उनके हाथ से निकल रहा है। सम्राट चौधरी सरकार के भवन निर्माण विभाग ने 3 दिन पहले एक लेटर जारी कर नेता प्रतिपक्ष राबड़ी देवी को इस आवास को हर हाल में खाली करने का कड़ा निर्देश दिया। इसके बाद से बिहार की पूर्व सीएम रही राबड़ी देवी अड़ गई और यहीं से शुरू हुआ ये राजनीति के वार पलटवार वाले गेम का नया अध्याय, जिसके केंद्र में एक बंगला है। सोमवार से ये पूरा मामला महिला बनाम दलित का हो गया है। कैसे, क्या हुआ, किसने क्या क्या कहा, आपको बताते हैं। तो हुआ ये कि 10 सर्कुलर रोड पर मौजूद इस आलिशान सरकारी बंगले को अब बीजेपी कोटे से कैबिनेट मंत्री बने नंदकिशोर राम को आवंटित कर दिया गया। मंत्री नंदकिशोर राम को जल्द ही इस नए आवास में शिफ्ट होना है, जिसके चलते विभाग अब इस बंगले को खाली कराने के लिए पूरी तरह मुस्तैद हो गया है। राबड़ी देवी के आवास खाली करने के नोटिस पर बिहार के भवन निर्माण मंत्री लेशी सिंह का एक बड़ा बयान सामने आया। मंत्री लेशी सिंह ने नियमों का हवाला देते हुए स्थिति साफ की। उन्होंने बताया कि नेता प्रतिपक्ष राबड़ी देवी को साल 2025 के आखिर में 39 हार्डिंग रोड स्थित सरकारी आवास संख्या आवंटित कर दिया गया था। नया बंगला आवंटित होने के बावजूद लालू परिवार और राबड़ी देवी ने लंबे समय से अपने पुराने 10 सर्कुलर रोड वाले आवास को खाली नहीं किया। इधर मंत्री नंदकिशोर राम ने बहुत दुखी होकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि मुझे बिहार सरकार की ओर से आवास आवंटित किया गया, जिस आवास में बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी रहती हैं। सरकार ने आवास आवंटित इसलिए किया कि मुझे आवास आवंटित नहीं था। अब उनका बयान आ रहा है कि मैं आवास खाली नहीं करूंगी। नंदकिशोर राम बिहार सरकार के डेयरी, पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन मंत्री हैं। उन्होंने आगे कहा कि मेरा मीडिया के माध्यम से देशवासियों से निवेदन है कि मैं दलित समाज से आता हूं। मैं रामनगर विधानसभा क्षेत्र से निर्वाचित हुआ। नंदकिशोर राम ने आगे कहा है कि मेरा रामनगर विधानसभा सीट अनुसूचित जाति के लोगों के लिए आरक्षित है। मुझे लगता है कि राबड़ी देवी की ओर से ये कहना कि मैं आवास खाली नहीं करूंगी तो मैं एक दलित हूं, इसीलिए यही कारण है। उन्होंने सीधा सीधा आरोप लगाया है कि मैं एक दलित हूं, इसीलिए राबड़ी देवी आवास खाली नहीं करना चाहती। दूसरा कोई कारण नहीं है। दूसरा कोई कारण होता तो एक बार जो सरकार का निर्देश जारी होता है, चाहे जिनके लिए हो, वो लोग उस निर्देश को मान लेते हैं। लेकिन मेरा दलित होना अभिशाप लग रहा है, इसीलिए आवास नहीं खाली करने की बात कही जा रही है। इधर तेजप्रताप यादव ने भी कई तरीके की प्रतिक्रिया दी है आवास खाली करने को लेकर। पहले नीतीश कुमार खाली करे बंगला, राबड़ी देवी को 10 सर्कुलर रोड स्थित सरकारी आवास खाली करने के लिए 15 दिन का अल्टीमेटम मिलने पर जनशक्ति जनता दल के संस्थापक तेजप्रताप यादव ने साफ कहा कि पहले पूर्व मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का सरकारी आवास खाली कराया जाए। जब वो अपना आवास खाली करेंगे तब राबड़ी देवी भी अपना आवास छोड़ देंगी। बता दें कि सरकार पहले भी लगातार नोटिस देकर 10 सर्कुलर रोड को खाली कराने का आदेश दे चुकी है, लेकिन राबड़ी देवी ने कहा कि फोर्स बुलाकर खाली कर ले। सम्राट चौधरी को खुली चुनौती दे दी कि तब भी हम खाली नहीं करेंगे। नया मुख्यमंत्री बना है ना सम्राट चौधरी, खाली करा ले। राबड़ी देवी की बेटी रोहिणी आचार्य ने भी इसको लेकर ट्वीट कर कहा कि किसी की हिम्मत हो तो बंगला खाली करा ले। दूसरी ओर जेडीयू नेता नीरज कुमार कई बार सवाल खड़े कर चुके हैं कि क्या 10 सर्कुलर रोड में जमीन के कागजों को तहखाने में दबाया गया है, जो ये बंगला खाली नहीं कर रहे हैं। सरकार के नोटिस के बाद उसे खाली क्यों नहीं किया जा रहा।
बंगले को लेकर सियासी बवाल चरम पर है। उधर इस मामले को लेकर राबड़ी देवी के पक्ष में पप्पू यादव भी सामने आए हैं। बता दें, पप्पू यादव ने सीएम सम्राट चौधरी से अपील की है और कहा है कि जिस मंत्री को यह आवास आवंटित किया गया है उन्हें कोई दूसरा सरकारी आवास दे दिया जाए। राबड़ी देवी पूरे बिहार के लिए मां के समान है, ऐसे में उन्हें अपमानित करने जैसी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। बीते 30 मई को बंगले को खाली कराने के सरकारी आदेश के बाद प्रशासनिक हलचल तेज है। सचिवालय एसडीपीओ अनुप कुमारी भारी पुलिस बल के साथ राबड़ी आवास पहुंची थी। उनके साथ पटना के एडीएम भी मौजूद थे। दोनों वरिष्ठ अधिकारियों ने बंगले के अंदर जाकर बिहार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष राबड़ी देवी से काफी देर तक बातचीत की। अधिकारियों ने उन्हें भवन निर्माण विभाग की तरफ से नोटिस जारी किया और आवास खाली करने के कानूनी आदेशों की विस्तार से जानकारी दी। अब देखना यह होगा कि आगे चलकर राबड़ी देवी क्या अपने फैसले पर अडिग रहेगी या उनका फैसला बदलने में मजबूर होना पड़ेगा। बात करते हैं अगली खबर की। पश्चिम बंगाल के सुनारपुर इलाके में चुनाव के बाद हिंसा के पीड़ितों के परिवारों से मिलने पहुंचे टीएमसी महासचिव अभिषेक बनर्जी पर स्थानीय लोगों ने हमला कर दिया। इस पर अब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने चिंता जताते हुए कहा इसे कायराना हरकत करार दिया है। तेजस्वी ने सहमति और संवाद की जगह अराजकता और हिंसा को लोकतंत्र के लिए खतरा बताया। तेजस्वी यादव ने एक्स पर ट्वीट किया है, टीएमसी के सांसद भाई अभिषेक बनर्जी पर भाजपाई सत्ता द्वारा प्रायोजित कायराना हमला निंदनीय और चिंताजनक है। यानी कि सीधा सीधा तेजस्वी यादव भी उन्हीं की बोली बोल रहे हैं और बीजेपी पर हमला कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं। लोकतंत्र में हिंसा का कोई जगह नहीं है। दुर्भाग्य है कि सत्ता में बैठे आपराधिक प्रवृत्ति के लोग ऐसी हिंसा के पोषक, संरक्षक और संचालक हैं। उन्होंने आगे कहा, लोकतंत्र में नीतिगत विरोध, असहमति, मतभेद और प्रदर्शन समृद्ध व स्वस्थ लोकतंत्र का परिचायक है, लेकिन सहमति और संवाद की जगह अराजकता, द्वेष और हिंसा को प्रोत्साहित करना जनतंत्र और लोकतंत्र मूल्यों के खिलाफ बड़ा खतरा है। और स्थिति यह है कि घटना में शामिल दोषियों के खिलाफ अविलंब सख्त कानूनी कार्रवाई की मांग भी किससे की जाए। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कई सवाल उठाए हैं कि ट्रंप पर हमले को अमेरिकी लोकतंत्र के लिए खतरा बताने वाले पीएम मोदी जी भारतीय लोकतंत्र में इस राजनीतिक हिंसा और हमले की निंदा करेंगे कि नहीं। ये सवाल उन्होंने पीएम मोदी से पूछा है। वहीं टीएमसी सांसद पर जनता ने पत्थर, जूते, अंडे फेंके और उन पर लात घूंसे बरसाने का भी कोशिश किया। इस दौरान बनर्जी को पुलिस की सुरक्षा में इलाके से बाहर ले जाते हुए देखा गया, यानी कि पुलिस ने उन्हें बचा लिया। और ऐसा खुद एक टीएमसी सांसद का बयान भी सामने आया। उन्होंने सुरक्षा के लिए हेलमेट पहना हुआ था, उनकी कमीज फटी हुई थी। अभिषेक बनर्जी ने इसे साजिश बताया है। वहीं तेजस्वी भी अब यही कर रहे हैं। तेजस्वी ने भी इसे साजिश ही बताया है, जिसके बाद से माहौल और गर्मा गया। बिहार तक, बंगाल का माहौल अब बिहार तक गर्मा रहा है। देखिए, तेजस्वी की कुटाई जनता ने चुनावों के परिणामों से की है, लेकिन टीएमसी ने इतने समय से जिस तरह जंगल राज बंगाल में कायम रखा, अब जनता का गुस्सा उन पर भड़क रहा है। हालांकि गुस्सा करने का तरीका गलत है, हिंसा नहीं होनी चाहिए, लेकिन उन्हें उसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। जब टीएमसी बंगाल में सरकार में थी, तब काफी समय से जंगल राज की स्थिति जो पैदा हुई थी, उसी का परिणाम आज उन्हें भुगतना पड़ रहा है। बंगाल सरकार साफ कर चुकी है कि कानून में हाथ में लेने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। हिंसा करने वालों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। लेकिन फिर भी टीएमसी इस मुद्दे को लगातार राजनीतिक तूल देती हुई दिखाई दे रही है, जिसकी आवाज बिहार के सियासी गलियारों तक सुनाई दे रही है। तेजस्वी सरकार पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन ये भी उतना ही साफ है कि बंगाल में कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने की सरकार कोशिशों में जुट गई है। अब तेजस्वी ही घिरते जा रहे हैं कि आखिर जनता ने तेजस्वी को कैसे पीटा है चुनाव के नतीजों से, ये तेजस्वी भी भली भांति जानते हैं। तो बंगाल में जो कुछ हुआ वो टीएमसी को उनके कारणों के कारण ही भुगतना पड़ रहा है, लेकिन सरकार ने साफ कर दिया है कि कानून व्यवस्था जो भी हाथ में लेगा उसे सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। बात करते हैं अगली खबर की। बिहार में एमएलसी के 10 सीटों पर होने वाले चुनाव की प्रक्रिया 1 जून से शुरू हो गई। चुनाव आयोग द्वारा जारी किए गए कार्यक्रम के मुताबिक 1 जून से एमएलसी प्रत्याशी चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल कर सकेंगे। नामांकन दाखिल करने की अंतिम तारीख 8 जून है। बता दें कि 18 जून को एमएलसी की 9 सीटों पर नियमित चुनाव होना है, वहीं 1 सीट पर उपचुनाव होना है, जो कि नीतीश कुमार की सीट है।
राजनीतिक गणित के हिसाब से एमएलसी चुनाव में एनडीए का पलड़ा इस वक्त भारी नजर आ रहा है। एमएलसी चुनाव में एक सीट जीतने के लिए करीब 25 विधायकों के समर्थन की जरूरत होती है। एनडीए के पास कुल 202 विधायक हैं। ऐसे में एनडीए दल 8 सीटों पर आसानी से जीत दिलाने की स्थिति में, वहीं महागठबंधन के पास संख्या बल कम होने के कारण वो फिलहाल सिर्फ एक सीट पर ही मजबूत दावेदारी पेश कर सकता है। एमएलसी चुनाव को लेकर एनडीए में सीट बंटवारे पर लगभग सहमति बन चुकी है। सूत्रों के मुताबिक जेडीयू के हिस्से में सबसे ज्यादा 4 सीट और बीजेपी में 3 सीटों पर अपने अपने उम्मीदवार उतार सकती है। वहीं एक सीट पर चिराग की पार्टी एलजेपीआर और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी आरएलएम को दिए जाने की चर्चा है। हालांकि जीतन राम मांझी ने भी एक सीट की डिमांड की है, लेकिन चुनावी गणित के हिसाब से सभी 10 सीटों पर एनडीए का चुनाव जीतना संभव नहीं है। ऐसे में एक सीट इसमें उपचुनाव की है। ऐसे में अब ये देखने वाली बात होगी कि एनडीए में सीट बंटवारे को लेकर फाइनल फैसला क्या होता है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात आरजेडी की करें तो लालू यादव एमएलसी सीट की दावेदारी तेज प्रताप या रोहिणी आचार्य को देना चाहते हैं। हालांकि दोनों ने ही इस बात से इनकार किया है, लेकिन इन दिनों लालू यादव रोहिणी के घर सिंगापुर में है, जहां ये माना जा रहा है कि रोहिणी को मनाने की पूरी कोशिश लालू यादव कर सकते हैं। और वहीं रोहिणी खुद अपने हाथों से लालू यादव को खाना खिलाते हुए भी नजर आ रही, तो दिखाई दे रहा है कि कैसे दोनों के बीच की नजदीकियां फिर से बढ़ रही हैं। जो मतभेद थे वो साफ होते नजर आ रहे हैं। तो एमएलसी चुनाव को लेकर अब बिहार का सियासी पारा उबाल पर है। आरजेडी किसे अपना प्रत्याशी चुनती है, ये भी देखना दिलचस्प रहेगा। तो फिलहाल विपक्ष बेबस है इन सभी मुद्दों पर। आगे चलकर क्या होता है ये देखना दिलचस्प रहेगा। आपके इन मुद्दों पर क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।